नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर बीके वर्मा। साथियों, सर्दियों के मौसम में छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा मात्रा में कफ होने की शिकायत हो जाती है। उसका नाक हमेशा बंद रहा करता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, खांसी इतना ज़्यादा मात्रा में होता है कि बलगम सही ढंग से निकल नहीं पाता है। अन्य चिकित्सा पद्धति की दवा लेने के बाद भी इसका ठीक ढंग से इलाज नहीं हो पाता है। तो आज हम होम्योपैथिक में बलगम वाली खांसी, जो कि छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा मात्रा में सताया करती है, उसको ठीक करने की कारगर होम्योपैथी दवा के बारे में बात करेंगे। यदि छोटे बच्चों को बहुत ज़्यादा मात्रा में खांसी हो रही है, बलगम नहीं निकल रहा है, सांस लेने में भी दिक्कत हो रही है, तो होम्योपैथिक में इसके लिए सबसे कारगर दवा ब्रेनिया मदर टिंचर बहुत ही रामबाण दवा मानी जाती है। यदि ब्रेनिया मदर टिंचर का उपयोग सुबह शाम 10 बूंद 1/4 कप पानी में मिलाकर 1 सप्ताह तक करते हैं तो छोटे बच्चों की होने वाली खांसी की समस्या जैसे ठीक हो जाती है। धन्यवाद।